हेलो दोस्तों, तो ये देखिए यहाँ पे बुरांस खिल रखा है। और बुरांस खिलो छाई हाँ गुण चाहता मैं तो माँ की मैं ना बुरांस भी खिल गया सियो। और आज हम यहाँ छाई चौबट्टा खाल तो हम चौबट्टा खाल पटाना छो वहाँ दिया दी। और पैदल लगे छ गाड़ी नहीं मिनी छ। आना छ हम चौबट्टा खाल पटा कि पैदल पैदल गाड़ी भी नहीं मिनी छ। क्या करें तब एक देखा जंगल हुई चक तो रिखा भी हुई टायर पर दुई छा मारी दूला।